हे गाइज, आज मैं फिर से आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। एकदम इजी झटपट बन जाता है ये वाला सब्जी है ना गाइज। जो प्याज लहसुन नहीं खाते उनके लिए तो बहुत बढ़िया वाला सब्जी है। और ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, रोटी चावल किसी साथ भी अब खा सकते हैं। और बनाने में ही झटपट बन जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये वाला सब्जी मैं कैसे बनाती हूँ मेरे तरीक़ा से, चलिए दिखाते हैं। तो आप लोग में कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वाला रेसिपी किस किस को अच्छा लगता है। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए उसको कैसे बनाते हैं स्टार्ट करती हूँ, चलिए मेरे साथ। हे गाइस, आज मैं बनाने वाली हूँ न्यूट्रेला। एकदम इजी सिंपल रेसिपी, कोई झमेला झंझट नहीं है। बिना प्याज लहसुन के तो बहुत अच्छा बनता है और खाने में बहुत टेस्ट होता है। ये तो राइस पराठा रोटी किसी साथ भी खा सकते हो। तो आज मैं उसी को बनाऊंगी। तो ये मैं कैसे बनाती हूँ चलिए दिखाती हूँ आप लोगों को। तो मैंने ले लिया न्यूट्रेला, वो छोटा वाला न्यूट्रेला, आप अपना पसंद में ले सकते कोई भी सोयाबीन। तो मैंने यहाँ पे एक पैकेट सोयाबीन न्यूट्रेला का लिया है, छोटा वाला है। मैंने पहले थोड़ा सा काट के डाल के देखा था। तो देखिए इसी तरह मैंने 100 ग्राम का करीब न्यूट्रेला ले लिया। यहाँ पे अभी थोड़ा एक चुटकी नमक डाल दूँगी और थोड़ा सा पानी डाल के एक सीटी लगा लूँगी उसमें। सीटी लगाने से क्या होता है, सोयाबीन जो है बहुत अच्छा सॉफ्ट बनता है। आप अपना हिसाब से लगा सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया धनिया पत्ता, जिंजर और टमाटो, हरी मिर्ची, यहाँ मसाला सब ले लिया मैंने यहाँ पे। तो मसाला और यहाँ पे थोड़ा कस्तूरी मेथी। मसाला में लिया मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी, गरम मसाला और एक चुटकी जीरा। तो चलिए मैं उसको अभी टमाटो सब काट लेते हो। यहाँ पे देखिए मैंने टमाटो छोटा छोटा काट लिया और मिर्ची को छोटा छोटा काट लिया। मैंने आधे को पेस्ट नहीं किया, मैंने बारीक बारीक करके रखा और धनिया पत्ता भी काट दिया। तो यहाँ पे ले लिया मैंने एक नॉन स्टिक कढ़ाई, उसमें मैंने डाल दूँगी 2 बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल। आप अपना हिसाब से ले सकते हैं, सादा तेल भी ले सकते हैं। और मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल के ना सोयाबीन को मैंने अच्छा से फ्राई कर लूँगी। जितना अच्छा फ्राई होंगे उतना ही अच्छा बनेंगे। फ्राई करने से क्या होता है, जो सोयाबीन का जो कच्चा स्मेल आता है ना वो चला जाता है गाइस। आप लोग भी ट्राई करके देख सकते हैं। तो ये सब्ज़ी हाँ आप लोग में किसी को पसंद है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स से ज़रूर बताइए किस किस को पसंद है। ये तो हमारा घर पे बहुत बनता है, बहुत अच्छा। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर किया जाए, इतना ईजी सब्ज़ी है। तो इसके लिए मैंने फिर से ले लिया 2 बड़े चम्मच ऑयल, और इस ऑयल में डाल दूँगी 2 तेज़पत्ता, और जो जीरा रखा था जीरा डाल दूँगी। उसमें डाल दूँगी कद्दू किया हुआ जिंजर। उसको थोड़ा अच्छे से मिला लूँगी, अच्छे से फ्राई कर लूँगी। जितना जीरा अच्छे से फ्राई हो जाए अदरक, तो मैं अभी डाल दूँगी टमाटो और हरी मिर्ची, वो दोनों को अच्छे से पका लूँगी। उसमें अभी थोड़ा ऐड करूँगी एक चुटकी नमक। नमक डाल के तो उसको अच्छे से मिक्स करके नमक डाल के मिक्स करेंगे ना तो अच्छा जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। तो मैं अभी उसको थोड़ा टाइम के 1 मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। जो भी टमाटो है अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा। तो टमाटो सॉफ्ट होने से क्या होता है, मैश करने भी अच्छा दिखते हैं, सब्ज़ी अच्छा लगता है खाने में भी और देखने में भी अच्छा लगता है। तो मेरा 1 मिनट हो गया, मैं उसको निकाल के फिर से थोड़ा मैश कर लूँगी उसमें। इसी तरह देख सकते हो टमाटो पूरा गल गया है, ये देखिए। तो गैस ये वाला सब्ज़ी है ना बहुत इजी है, बहुत जल्दी बन जाता है। आप घर पे ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही इजी। अगर जो प्याज लहसुन नहीं खाता है उनके लिए तो बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे मैंने मसाला ऐड कर दिया। ये प्याज लहसुन जो नहीं खाता है उनके लिए तो बहुत अच्छा सब्ज़ी है। ये रोटी चावल पराठा किसी साथ भी खाए बहुत अच्छा लगता है और जल्दी बन भी जाता है, कोई कष्ट नहीं है। इसी तरह मसाला को मिक्स करके मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी जब तक मसाला से ऑयल नहीं निकलता है। मसाला से ऑयल नहीं निकालेगा ना तो कच्चा जो स्मेल है वो आता है। मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड दिया क्योंकि मैं पहले भी थोड़ा नमक ऐड किया, तो मैं अभी थोड़ा सा नमक ऐड किया है। आप अपना हिसाब से डाल सकते हैं टेस्ट के अनुसार। देखिए मेरा मसाला इसमें अच्छे से फ्राई हो गया, ऑयल छोड़ दिया मेरा मसाला से, देख सकते हो। ये वाला सब्जी गाइस आप लोग में किस में पसंद है तो कमेंट बॉक्स से ज़रूर बताना। और अगर वीडियो में अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना।
तो यहाँ पे मैंने अभी 2 उबले हुए आलू मैंने रखा था, उसको ऐड कर दिया। उसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और रेसिपी कैसा लगा वो तो ज़रूर बताना है। देखिए मेरा आलू मैश हो गया। ये आलू है ना, आप अपने हिसाब से आप मैं बॉयल करके लिया, अपना हिसाब से आप ले सकते हैं, बिना बॉयल में भी कर सकते हो ऐसे फ्राई करके। तो इसी तरह देखिए मैं सोयाबीन भी ऐड कर दिया, उसमें डाल दिया धनिया पत्ता। तो उसको अच्छा से मिला लेंगे, मसाला जब तक उसमें मिक्स हो जाएगा तो बहुत अच्छा लगेंगे देखने में भी और खाने में भी। तो देखिए गाइस मेरा सोयाबीन ऑलमोस्ट रेडी है, हो गया मेरा। देख सकते हैं कितना अच्छा बना है, खाने में तो बहुत ही अच्छा लगेंगे। तो गाइस फिर मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।